this course and this lecture and this topic. As you are aware that this online lecture series is organized by the IAPT RC9. I am Dr. B.D. Srivastava, President of IAPT RC9 and Professor of Physics, Government PG College, Dhaka. So this is very good platform. As you aware that this is the COVID-19 lockdown situation. So in this situation, we are able to learn something. We are able to learn physics. So we have prepared a lecture series as per the curriculum of DAVB and Government of MP. We will be delivering lectures online with our finest, very intelligent and very scholar people, lecturers, professors and research scholars. The lecture session will be taken, as you know, on this Zoom platform, and the all necessary information will be given to you through your email addresses, and this is also available in our website and YouTube platform. So we will also be taking the test to help you analyze how much information you have absorbed. The most important thing to keep in mind that you have to come before the time as you are. So no problem. Now today we will be delivering a very good lecture by Dr. Sagar Sen. Sagar Sen is a assistant professor in Government PG College Dhar. Recently he is selected from MP PSC. He awarded Young Scientist Award two times. Madam Curie Conference में भी इनको जो है वो बेस्ट ओरल प्रेजेंटेशन का अवार्ड जो है वो ग्रीस में मिल चुका है. ग्रीस ये विजिट कर चुके हैं और मैग्नेटिज्म के ऊपर इनका अपना शोध कार्य भी काफी है. इस प्लेटफॉर्म पे हम लोगों का प्रयास ये है कि हम बाईलिंगुअल लैंग्वेज का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिसमें हिंदी और इंग्लिश सारी टर्मिनोलॉजी फिजिक्स की हमारी इंग्लिश में रहने वाली है. पीपीटी हमारी इंग्लिश में है. कुछ एक्सप्लेनेशन के लिए आवश्यकता पड़ती है तो जो हमारे हिंदी बेल्ट के विद्यार्थी हैं उनको आसानी हो, इसलिए कुछ बीच बीच में हमारे जो स्पीकर्स है वो हिंदी में भी आप लोगों को एड्रेस करेंगे. दिस इज राइट टाइम टू इनवाइट प्रोफेसर सागर सेन. ही विल बी डिलीवरिंग ए लेक्चर ऑन मैग्नेटिज्म. सो ओवर टू सागर सेन. ओके सर, थैंक यू वेरी मच सर फॉर गिविंग सच अ नाइस व्यू अबाउट मी, एंड आई एम थैंकफुल टू ऑल पार्टिसिपेंट हु पार्टिसिपेट इन दिस लेक्चर सीरीज. We are organizing this lecture is the first time, and during lockdown we know about the what is the situation of our education, so we tried a small effort about that, so we can give a brief introduction about our topics. Okay, and right now I am going to teach magnetism or so I am sharing my screen. Okay, 1 minute. Disable कर रखा है screen. Kapil, please enable screen. Kapil, listening me? Kapil कहाँ है? Where is Kapil? हो गया सर, हो गया कर दिया, आप वापस apply कर. Okay, that's okay. Yes, getting my screen. Yes, are sir. Getting my screen. Okay. Thank you very much. Okay,
So let us minimize this screen. Okay, and okay, so now we can proceed it. Okay, are you getting? Yes. Are you getting? Okay. Thank yes, you. Sir. So okay, okay. So my name is Sagar Sen. I am assistant professor at PG College Dhar, or I am working on basically magnetism. And today's lecture is on magnetism. So basically, we will see what is the magnetism and the history of magnetism. So we know about, we all know about that the magnetism is a very, very, very important topic as far application point of view, and it is not known from today. Okay, it's known from a very ancient time. Okay, the magnetism has changed the world in the three time. And initially, we can see exploration of the planet in which we use the people use the magnetic compass, and they explore the planet and Celsius bodies and macroscopic bodies, and as well as in the mid time the revolution of electromagnetism. So in this case, we understand the magnetism, what is the magnetism, and as well as we also know that the Faraday and as well as Ampere's law. So the change in the change of magnetic field into current and the current into magnetic field, that particular revolutions came in this particular time. Okay, this is control P. Okay, yes. So this came into particular time, and as well as we can see. Okay, right. Okay, so this particular reason, this particular discovery has been happened, and as well as right now, the magnetism changed a very, very drastic change in the technology. Okay, why? Because right now, spintronics, one of the new branches came in the market. It is called as a spintronics. Why? Because spintronics is similar to the electronics, where electrons are responsible for a current. Okay. Similarly, spins are also used for a current, and the spin and the technology is dependent on the spins. Okay. Similarly, GMR, TMR devices and lots of devices are used in this case, in this particular spintronics devices. So these are the basic history of magnetism. So we can see this is a revolution, means this is the origin. Okay, this is the mid session where Faraday and Ampere and lots of scientists came, and using that we understand the, how what is the magnetism. And after all, in this particular situation, we are using magnetism for information technology. Okay, in case of that particular spintronics is used in data storage devices like hard disk devices, compact disk devices, CD, and ROM, RAM, and other things also. Okay, so this is basic history of magnetism. Okay, so in this particular topic, in this particular magnetism, we are going to introduce some basic terminology as well as type of magnetism, an effect of temperature on magnetism, and magnetic domain and hysteresis, and after all applications. So what is the magnetism? Okay, so magnetism is produced by the charge in motion, means whenever electric charge in the motion, that will produce the magnetic field. Okay, and this we can say example in the form of current flowing in a conductor. If we are taking the conductor, and the current will be will flow in the conductor, and then what happened, we will find the magnetic field around that. Okay, by using left and right hand rules. Okay, and another thing is orbital motion, means atomic origin. Okay, in this particular atomic origin, we are seeing orbital motion of the electron around the nucleus, as well as the spin motion of the electron. Means it is just similar to the whenever we are going to see the sun, which is any planet like Earth is orbiting around the sun, as well as it also is spinning around its axis. Okay,
So this is just similar to the this point. The orbital movement and spin of the electron is also a part of it. Also produce a magnetism. So we can see this particular things. This is the current loop, means this is the current. By using of this current in a particular direction, we are finding the magnetic field by the left hand rule. And another things, bar magnet. So if we are using bar magnet, okay, then what happened? The field lines are originated from there, north to south. Okay, so the magnetic field also generated from here. And as well as if we are taking a current loop, that particular current loop also generating a magnetic field. Okay, so this is the origin of magnetic field, magnetic line of force, and that particular things are generating the magnetic field. And magnetic dipole, if you are going to see, magnetic dipole, it is just similar to the electric dipole. Okay, what is happening in the electric dipole? Electric dipole, we have two charges and it is separated by a particular distance d, that is called as the electric dipole. Similarly here, we have a north and south pole and it is separated by small distance, that is called as a magnetic dipole. Okay, and what is the magnetic dipole moment? Within a magnetic field, the force is exerted a torque that tend to orient the dipole within the field. If we are trying to see just like that, okay, if we are going to apply the magnetic field, can you see my images, my photo? Okay, so if we are going to apply magnetic field, okay, then what happened if any magnetic dipole moment here? So what happening, this dipole moment is try to align in the magnetic field. Okay, so if we are going to apply external magnetic field on that particular direction, then what happened, this dipole moment is going to the particular field direction and it exerts the torque that is known as a dipole moment. Okay, this is the dipole moment, and this dipole moment is decided by shows by the arrow. So this is the origin of magnetic moment. We already seen the origin of magnetic moment. I will show some animations about all. 1 minute, what it's showing here, keep okay, just I will show some animation I already recorded. Where is it? Is desktop. Okay, new folder. Okay, how do magnet work? Okay, so we will see some basic. Aap sabhi ko mera ye dikh raha hai screen? Haan, aur origin of magnetic moment dikh raha hai. Okay, explain the origin of magnet. देखिए यहाँ एक हम ओरिजिन देखना चाह रहे हैं मैग्नेट का, मैग्नेटिज्म का. तो देखिए ये एक मैग्नेट है और हम कोई इसके आसपास अगर पिन, लोहे की पिन हमने रखी है, तो ये आपस में अट्रैक्ट कर रहा है. लेकिन हम देखना चाहेंगे कि किस तरह से अट्रैक्ट करता है. ठीक है, उसके लिए हमें ये ओके हम यहाँ देखते हैं, ये एक मैग्नेट है, इसमें ये एक एटम है जिसमें इलेक्ट्रॉन जो है वो न्यूक्लियस के चारों तरफ घूम रहा है. ठीक है, ऑर्बिट मोशन कर रहा है. ये इलेक्ट्रॉन अपने एक्सिस पे भी जो है वो मूव करता है. ठीक है, एक्सिस पे भी रोटेशन कर रहा है, देख लीजिए. और न्यूक्लियस भी रोटेशन करता है. ठीक है, अपने एक्सिस पे. तो ये इलेक्ट्रॉन ऑर्बिटल मोशन तो कर ही रहा है, तो ऑर्बिटल मोशन की वजह से क्या होगा, जब भी कोई चार्ज मोशन करता है तो वो क्या जनरेट करता है, करंट. ठीक, ये करंट आप देख सकते हैं. और ये अगर एक एम्पियर लूप में है, नॉर्मल सर्कुलर लूप में है, तो यहाँ पर क्या है, राइट हैंड रूल हम लगाएंगे और राइट हैंड रूल के थ्रू हम देखेंगे कि करंट जो है जनरेट हो रही है और उससे मैग्नेटिक फील्ड, सॉरी करंट लूप में जो है मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रही है. तो ऑर्बिटल मोशन से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट भी, अपने एक्सिस पे इलेक्ट्रॉन अगर एक्सिस पे मोशन करता है तब भी मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होगी, और न्यूक्लियस से भी जो है मैग्नेटिक फील्ड जो है जनरेट हो रहा है. तो टोटल मिला के तीनों तरह से मैग्नेटिक फील्ड जनरेट हो रहा है. तो वो जो है सम ऑफ जो है सभी का सम जो है वो आपको टोटल मैग्नेटिक मोमेंट देता है. ठीक है, ये आपको दिखाई दे रहा है. तो ये सभी एक एटम के लिए पर्टिकुलरली ये मैग्नेटिक मोमेंट ये बताया गया है आपको. ठीक है, और अगर यहाँ मैग्नेटिक फील्ड हम नहीं लगाते तो मैग्नेटिक मोमेंट क्या है, डायरेक्ट रेंडमली ओरिएंटेड होता है. बट वहीं अगर मैं मैग्नेटिक फील्ड लगा दूं तो क्या होगा, ये जो पर्टिकुलरली मोमेंट है ये सभी क्या है, पर्टिकुलर डायरेक्शन में आने की कोशिश करता है. ठीक, दिखाई दे रहा है. ओके, तो थैंक यू वेरी मच. वेर इज पीपीटी? ओके ओके,
आपको समझ में आया ये चीज किस तरह से मैग्नेटिज्म जनरेट होता है, एटॉमिक ओरिजिन क्या है मैग्नेटिज्म का? ओके, सो अनदर इंटरेस्टिंग क्वेश्चन इज दैट एवरी मेटल हैज ऑर्बिटल एंड स्पिन इलेक्ट्रॉन, देन ऑल मेटल कैन बी ए मैग्नेट, बट फॉर्चुनेट नो, हमें पता है कि हर मेटल मैग्नेट नहीं होता है, बट वाई, ऐसा क्यों? तो देखिए उसका बहुत सिंपल दो एक्सप्लेनेशन है, नॉर्मली उसको सिंगल एक्सप्लेनेशन है। फर्स्ट रीजन तो है पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल। अब देखिए पाउली एक्सक्लूजन क्या बताता है कि अगर सेम एनर्जी लेवल पर है, ठीक है, मतलब दो इलेक्ट्रॉन है उनकी सेम एनर्जी स्टेट नहीं हो सकती। आपको प्रेजेंटेशन दिखाई दे रहा है, कपिल प्रेजेंटेशन दिखाई दे रहा है, कपिल प्रेजेंटेशन दिखाई दे रहा है, टू रीजन दिखावा। ओके ओके ठीक है, आवाज भी आ रही है अच्छे से? ओके ओके ठीक है, ठीक आवाज आ रही, थोड़ी सी वो हो रहा था नेटवर्क का प्रॉब्लम, पर अब सही हो गया। ओके ओके ठीक है, कोई प्रॉब्लम। तो ओरिजिन अगर देखे तो पाउली एक्सक्लूजन प्रिंसिपल से हम इसे बता सकते हैं कि अगर हम बात करते हैं कि दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, तो वो दो इलेक्ट्रॉन जो है सेम एनर्जी लेवल पर, अगर एक एनर्जी लेवल पे है तो सेम स्टेट में नहीं हो सके, ठीक है, ये जो है पाउली ने बताया, ठीक है। तो पाउली ये बताया कि टू इलेक्ट्रॉन विद द सेम एनर्जी लेवल पे होंगे अगर, तो वहां पर उसकी स्पिन जो है अपोजिट होना चाहिए। देख सकते हैं एक स्पिन अप है तो स्पिन डाउन है, अगर एक ही एनर्जी लेवल पे बात करते हैं तो जब ये दो स्पिन अप और डाउन होगी तो आपस में क्या करती है, कैंसल आउट। तो कैंसल आउट होने पर क्या होगा, कोई भी अनपेयर इलेक्ट्रॉन नहीं है, तो अनपेयर इलेक्ट्रॉन नहीं होगा तो इसका मतलब क्या होगा, मैग्नेटिज्म प्रोड्यूस नहीं होगा, क्योंकि मैग्नेटिज्म के लिए क्या होना चाहिए, अनपेयर इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, ठीक है, ये क्लियर है आपको? तो अब आगे हम बात करते हैं बेसिक टर्मिनोलॉजी की, कि बेसिक टर्मिनोलॉजी क्या है। सबसे पहले हम बात करते हैं मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ की। तो मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ क्या होती है, मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ जो है वो एच से दी जाती है, और इसमें क्या होता है नॉर्मली कि मैग्नेटिक फील्ड से एच से दी जाती है एच। अगर हम क्या करते हैं कि कोई भी करंट कैरिंग जो कॉइल है, ठीक है, उसमें करंट पास हो रहा है और वो कॉइल में कुछ एन टर्न्स है, ठीक है, तो उस एन टर्न्स जो पर्टिकुलर उसका लेंथ अगर एल है तो वहां से जो मैग्नेटिक फील्ड जनरेट होती है वो एन आई अपॉन एल होती है, ठीक है। तो इसका जो यूनिट होगा वो क्या होगा, एम्पेयर पर मीटर और टर्न इंटू एम्पेयर डिवाइड बाई मीटर, ये जो है इसकी यूनिट होती है। इसी तरह से अगर मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी हम बात करें तो मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी क्या है, ये मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बताता है पर्टिकुलर मीडियम में, किसी मीडियम में जो है मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को बताता है, और इट इज गिवन बाय बी इक्वल टू म्यू इनटू एच। ओके, दिस इज मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी एंड वी कैन सी द यूनिट ऑफ दिस मैग्नेटिक फ्लक्स डेंसिटी इज वेबर पर मीटर स्क्वायर, एंड नाउ वी कैन सी दिस इज द रिलेटिव परमेबिलिटी इज गिवन बाय म्यू अपॉन म्यू नॉट। ओके, एंड एज वेल एज म्यू नॉट इज द परमेबिलिटी इन वैक्यूम, ओके, एंड इट इज ऑल्सो इन द मीडियम। ओके, सो दिस इज द परमेबिलिटी गिवन, एंड आफ्टर ऑल वी कैन से द मैग्नेटिक ससेप्टिबिलिटी इज डिफाइंड हियर, एंड दिस इज द मैग्नेटाइजेशन इज डिफाइंड विच इज कोरिलेटेड विद द मैग्नेटिक फील्ड। ओके, मतलब मैग्नेटाइजेशन ये बताता है आपको कि अगर मैंने मैग्नेटिक फील्ड लगाया किसी मटेरियल पे तो कोई मटेरियल है वो कितना मैग्नेटिक मोमेंट प्रोड्यूस कर सकता है, ठीक है, दैट इज कॉल्ड एज ए मैग्नेटिक मैग्नेटाइजेशन, ठीक है, या आप बोल सकते हैं कि पर्टिकुलर वॉल्यूम में जो है कितने मैग्नेटिक मोमेंट्स है, दैट ऑल्सो कैन से मैग्नेटाइजेशन। ओके, बिकॉज मैग्नेटाइजेशन जो है उसको हम एम इक्वल टू स्मॉल एम अपॉन कैपिटल ए से वॉल्यूम जो है वी से दिया जाता है। ओके, सो नाउ we are going to see this is the magnetic flux density, okay, and as well as this is mu zero h applied field, or what is the response of the material is given by this particular term. Okay, so this is the simple terms we know about it, but what will be the response of the material in presence of magnetic field is given by this term. Okay, so this is magnetization which is giving the information about the material. Okay, so this is the basic term. And this is the magnetic susceptibility. We see that magnetic susceptibility is the measurement of the magnetization of the material when we apply the magnetic field, capital magnetic external magnetic field H. So this is the susceptibility is given by chi equal to m by H when we are going to apply the magnetic field, and what will the how much the magnetization produce in the material, that is given by the susceptibility. So susceptibility is normally name is the we can say the name susceptibility, ability means ability to magnetize the material when we apply the external magnetic field, that is given by the susceptibility,
and that is particularly dependent by the permeability by the chi m equal to mu naught, chi m equal to mu naught r minus 1. This is the susceptibility is given by the permeability. And type of magnetism, we can say different kind of magnetism produced in the material. Okay, ये जो है normally depend करता है magnetic susceptibility पे, ठीक है? इसकी जो susceptibility है किसी material की वो कितनी है, ठीक है? और उसका sign क्या है, ठीक है? इन चीजों पे depend करेगा कि वो किस तरह का material जो है, वो magnetic material है या फिर magnetic material नहीं है, ठीक है? So a material is magnetized characterized by on the way it can be magnetized. This depend on the material magnetic susceptibility as well as its magnitude and as well as sign. So the type of magnetism in this we have a diamagnetic, paramagnetism, okay, and ferromagnetism as well as anti-ferromagnetism. 1 minute, excuse me. Mummy, अरे बंद कर दो थोड़ी देर. Okay, sorry for the disturbance. Okay, so this is the anti-ferromagnetism and as well as ferromagnetism. So these all are things, all things are depend on the susceptibility. Means what will be the susceptibility, accordingly that we define the materials. Okay, are you getting my voice, Kapil? Kapil, hello. Hello. Are you getting my voice? Please give me in the direction on the chat. Okay, okay. Thank you very much. Okay, okay. Okay. So, यहाँ तक आपको समझ में आया क्या है magnetism? Basic terminology, basic हमने सब देखा है. अब देखिए diamagnetic material क्या होता है? What is the diamagnetism? Diamagnetic material. Okay. That we will see diamagnetism. So, diamagnetism is a very weak effect. Okay. And when we are going to apply the external magnetic field, then what happened? This kind of materials are slightly moving toward the magnetic field, okay, but in the opposite direction, okay. और यहाँ इसका जो origin है वो क्या होता है? Orbital electrons होता है, ठीक है? और होता क्या है कि जब magnetic field हम apply करते हैं, तो diamagnetic material में जो magnetic moment induced होता है, ठीक है, वो काफी कम होता है और just opposite direction में होता है magnetic field के. यहाँ आप देख सकते हो, जब magnetic field apply नहीं किया, तब तो ये condition है, but magnetic field हम जब apply करते हैं, तो यहाँ क्या होता है? ये magnetic moment आप देख सकते हो, just opposite direction में, ठीक है? This is just particularly opposite direction में. तो जब magnetic field हम apply कर रहे हैं इस direction में, और magnetic moment किस direction में move हो रहे हैं? Just opposite direction. तो ये एक weak magnetic field जो है मोमेंट जो है उसको इंड्यूस करते हैं, ठीक है? और नेगेटिव, इस वजह से इसकी ससेप्टिबिलिटी क्या होती है? नेगेटिव होती है, ठीक है? और -10 to -5 ऑर्डर में है, काफी स्मॉल ससेप्टिबिलिटी है, ओके? और ये बेसिकली किस चीज को फॉलो करता है? लेंज लॉ को फॉलो करता है. कैसे लेंज लॉ को? तो लेंज लॉ भी आपको यही बताता है, आप चेंज इन द मैग्नेटिक फ्लक्स जो है वो उससे जो मैग्नेटिक मोमेंट इंड्यूस होता है, इट इज अपोजिंग दैट पर्टिकुलर थिंग्स, ओके, जो आपने फील्ड अप्लाई किया है. तो उसी को ये यहाँ पे फॉलो करता है, लेंज लॉ को ही फॉलो करता है. जहाँ पे आप मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई कर रहे हो इस तरह के मटेरियल में, तो जस्ट अपोज इसके स्पिन जो है जस्ट उसको अपोज करता है. तो जब ससेप्टिबिलिटी अगर नेगेटिव है, तो एम वर्सेस एच के बीच में जो ग्राफ है आप देख सकते हो ये, तो यहाँ ये जो ग्राफ है, यहाँ हम देख सकते हैं ये ससेप्टिबिलिटी जो है इसकी नेगेटिव होने की वजह से इसका स्लोप जो है इस तरह से होगा, क्योंकि m इक्वल टू माइनस एच हो जाएगा, तो m बाय एच इक्वल टू -1 होगा, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं इसका स्लोप नेगेटिव है. और वहीं अगर हम बात करते हैं टेम्परेचर के साथ में, इसकी ससेप्टिबिलिटी का कोई भी जो है रिलेशन नहीं है, ठीक है? तो इस वजह से ससेप्टिबिलिटी टेम्परेचर के साथ में बदलती नहीं है इस तरह के मटेरियल की, ओके? तो बेसिक वी कैन से रूम टेम्परेचर पे कॉपर, एजी और ये सभी डायमैग्नेटिक होते हैं. एंड देन वी आर गोइंग टू कम टू द पैरामैग्नेटिक मटेरियल्स. तो पैरामैग्नेटिक मटेरियल स्लाइटली स्ट्रॉन्गर देन द डायमैग्नेटिक मटेरियल, इन विच व्हाट हैपन व्हेन वी आर गोइंग टू अप्लाई द एक्सटर्नल मैग्नेटिक फील्ड, देन दिस मैग्नेटिक मोमेंट अलाइन इन द फील्ड डायरेक्शन, ओके? एंड as well as a small magnetic, small positive magnetic susceptibility presence in this kind of material, okay? This also called as a paramagnetism. And in the absence of external magnetic field, okay? In the absence of an external magnetic field, what happened? This all magnetic, atomic magnetic moment are randomly aligned, okay? Whenever we are going to apply the magnetic field,
then what happens? These all spins are aligned in the field direction. Okay. So this kind of materials are known as a paramagnetic material. But what happened? Whenever we are going to remove the magnetic field, then what happened? This all spins are randomly aligned. Okay. So this particular phenomena is not a permanent magnetism occur in this particular magnetic materials. What happened? When we are going to apply the magnetic field, all spins are aligned in the particular direction. But whenever we are remove the magnetic field, then what happens? This all our magnetic moments are randomly aligned. But here, dependence, it is temperature dependence. Means whenever we are going to see, well, this is the temperature dependent study. Whenever the temperature is applied to this kind of material, then what happens? Due to thermal agitation of this particular magnetic dipole moment with all other dipole moments, then what happens? The temperature increase, then these are thermally disturbed, this magnetic moment thermally disturbed, and then what happens? The susceptibility is going to be decreased. Okay, so this is the susceptibility. We can see here, we can see this is the susceptibility versus temperature, and this is inversely proportional to the temperature. Means whenever we are going to increase the temperature, then what happens? The ability to magnetize of the material is going to be decreased. Okay. So this is susceptibility. It has a slightly positive susceptibility as well as a very small susceptibility. This is a positive susceptibility, so the slope positive in direction and susceptibility positive. So this is the paramagnetic material. Okay. So we are going to the ferromagnetic material. Ferromagnetic materials are very different from di and paramagnetic material. It consists a strong magnetization in the material. Okay. But what happening in this kind of materials? Certain metal possess paramagnetic moment even absence of an external magnetic field. Means if we are going to not apply any external magnetic field of this material, then what happens? They are still possess some magnetic moment. Okay, and this result a permanent unpaired dipole moment form from the unpaired energy level. And this kind of materials compose a very strong magnetic field. When we are going to the strong magnetic moment aligned in the field direction, and this kind of materials we have a very high susceptibility. Okay, so the example iron, cobalt, and nickel, they possess a very high susceptibility. Or we can see these all our spins are aligned. Okay, in the field directions. Okay, so this is the ferromagnetic material, and they are getting very strong magnetization when we are going to apply the magnetic field. But that effect of temperature, here we can see above, means it is dependent on the temperature. Similarly, we seen yesterday super conductors. Okay, what happened in superconductor? A particular temperature it is called as a critical temperature. Below that critical temperature, superconducting state exists, but above that, the superconducting state is completely disappeared. Okay, so here similarly, we can see this a particular temperature which is known as a Curie temperature. Below this Curie temperature, ferromagnetic materials are exist. Particular materials. But if I am going to see the ferromagnetic material, they have a huge magnetization above the when we are going to apply the magnetic field. And now we can see antiferromagnetic material. So we have a pen. We can see the antiferromagnetic material. Antiferromagnetic material have a dipole moment. They have very which is in the opposite direction. Okay, means if I am going to take a one magnetic moment in this up direction, but if I am going to take another magnetic opposite direction, okay, so they have a opposite spins. Okay, that's why it's known as a anti-ferromagnetic. And the example of the experiment, another thing still remain. If these spins are anti-parallel, the total magnetic moments are okay. And the example of this kind of material is manganese, chromium, manganese oxide, nickel oxide, FeF2, cobalt oxide. They are antiferromagnetic material. But antiferromagnetic material, cobalt oxide has a higher antiferromagnetic magnetic anisotropy.
Okay, who is the name? Okay, so this is the 24 magnetic metals, and in this kind of metal, spins are antiparallelly aligned, and the susceptibility in this case are maximum at the critical temperature. Okay, and below that is हेलो सर, शायद नेटवर्क एरर है। आप 5 मिनट का रिपीट कर देना। Hello? सर 5 मिनट का रिपीट कर देना, नेटवर्क एरर आ गया था। हेलो हेलो। हाँ सर, नेटवर्क इधर आ रहा है, तो शायद सागर सर। नहीं, मेरे को तो आवाज तुम्हारी बराबर आ रही है बहुत देर से। पर सर सागर सर की आवाज नहीं आ रही है। सागर सर कहाँ चले गए? सागर सर के इसमें नेटवर्क इधर है शायद। लगाता हूँ फोन उनको। बार बार कनेक्टिंग बता रहा है बट हो नहीं पा रहा है। स्क्रीन शेयर कर रहे हैं। हाँ। सर हाँ, कुछ ऑडियो जो है वो उनकी वो दिक्कत हो रही है। समाप्त करें क्या सर? हाँ समाप्त कर दो इसको, फिर 5:30 या वो 5-7 मिनट देख लो, है ना। तो क्या है
कि 11:30 से अपनी नेक्स्ट वो अपने को करना पड़ेगा ना, तो उसकी तैयारी करना पड़ेगा। हाँ सर, आप कुछ बोल देते इस बारे में, मैग्नेटिज्म के बारे में थोड़ा बहुत आ रही आवाज, आ रही आवाज सर आ आपके। रही। हाँ सर, आप बोल रहे हैं कुछ? चलो देख लेते हैं, है ना, ठीक है। देख ले। सागर सर, आप अनम्यूट है, बोलो। ओके सही है, आवाज आ रही आ गई, आवाज आ रही आ रही आ गई, आ रही है सर। ओके थैंक यू, थैंक यू सर। बट ओके सॉरी टू ऑल, काफी डिस्टरबेंस हो रहा है, उसके लिए बहुत ज्यादा क्षमा चाहूंगा मैं। बट सागर सर कंक्लूड करें 10 मिनट में, है ना, 11:05 हो रहा है। हाँ ठीक, हाँ चलिए। तो एंटी फेरोमैग्नेट हमने देखा था, इसके आगे बढ़ते हैं। दीज आर द एंटी फेरोमैग्नेटिक अलाइनमेंट ऑफ स्पिन्स, दे आर जस्ट अपोजिट डायरेक्शन द स्पिन्स आर अलाइंड। ओके द नेट मैग्नेटाइजेशन इज जीरो। ओके बट इन केस ऑफ फेरी मैग्नेटिज्म मटेरियल, हैपन इन फेरी मैग्नेटिज्म मटेरियल, स्पिन्स आर एंटी पैरेलली अलाइन इन एंटी फेरी मैग्नेटिज्म मटेरियल। ओके बट व्हाट हैपन, दे आर नॉट ऑन द The magnitude of the all spins are not equal. Means if we are taking one spin there, okay, another spin just opposite direction, but what happened, the magnitude is not equal. Okay, just see here. So what happened, the opposite direction mein ye like सागर सर आवाज नहीं आ रही। हेलो बीडी सर, सागर सर की आवाज नहीं आ पा रही है। यार मेरी तो आ रही है कि नहीं आ रही? आपकी आ रही है सर, बट बीडी सर की, वो सागर सर की नहीं आ पा रही। चलो ओके, तो फिर उसको अपन समाप्त करते, बाकी उनका लेक्चर पूरा जो है वो अपन किस पर डलवा देंगे, अपने इसके ऊपर डलवा देते हैं। ठीक है। हाँ बेटे सर बोलो। हाँ बेटे सर, बेटे सर इज म्यूट नाउ। आवाज आ रही है नहीं आ रही? हाँ सर आपकी आ रही है, सागर सर भी ऑनलाइन है। तो उनकी आवाज नहीं आ रही क्या? आ रही है क्या आवाज? तो ओके ओके फिर से बात सागर। हाँ हाँ तो बोलो भैया, 10 मिनट में फाइनलाइज करो। हाँ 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 करता हूँ। आवाज आ रही है मेरी? आ रही है। पहले बोला है ना, वो थोड़ा सा रिपीट करते हैं, पहले थोड़ा इश्यू हो गया था तो। हाँ हाँ ठीक है। अब देखिए फेरी मैग्नेटिज्म की बात करते हैं, अब थोड़ा जल्दी से फॉरवर्ड अप करते हैं इससे। ठीक है, फेरी मैग्नेटिज्म की बात करते हैं, तो फेरी मैग्नेटिज्म जो है इसमें स्पिन जो है वो एंटी पैरेलली अलाइन होते हैं, बट इनका जो मैग्नीट्यूड होता है वो हमने क्या देखा कि वो इक्वल नहीं होता है। तो जब मैग्नीट्यूड इक्वल नहीं होगा तो इसका मतलब क्या होगा कि कुछ ना कुछ मैग्नेटाइजेशन उसमें जरूर रहेगा। ठीक है, इस तरह की जो मटेरियल है वो फेराइट काइंड के मटेरियल होते हैं, जैसे Fe3O4, Fe2O3, इस तरह के जो मटेरियल से वो दिस काइंड ऑफ होते हैं। अब अगर मैं बात करता हूँ कि इनमें बेसिक डिफरेंस क्या है, तो देखिए बेसिक डिफरेंस की हम बात करें तो
बेसिक डिफरेंस में हम देखेंगे अलग इनकी जो ससेप्टिबिलिटी है उसके आधार पर हम जो है डिसाइड करते हैं विच काइंड ऑफ मटेरियल इट इज. ओके सो डायमैग्नेटिक मटेरियल हैव अ स्मॉल मैग्नीट्यूड ऑफ ससेप्टिबिलिटी एंड कॉन्स्टेंट सेटअप ससेप्टिबिलिटी विद रिस्पेक्ट टू टेम्परेचर एंड दिस काइंड ऑफ मटेरियल इज बिस्मथ एंड अदर मेटल्स. एंड पैरामैग्नेटिक मटेरियल स्मॉल एंड कॉन्स्टेंट ससेप्टिबिलिटी होती है इनकी बट दे आर डिपेंडेंट ऑन द टेम्परेचर. ओके दीज आर काइंड ऑफ मेटल्स आर एल्कली एंड ट्रांजिशन मेटल्स रेयर अर्थ एलिमेंट्स एंड अनदर इज फेरोमैग्नेटिक मेटल्स आर वेरी स्ट्रॉन्ग मैग्नेटिक इफेक्ट दे पोजेस एंड वट दे इज अ फंक्शन ऑफ मैग्नेटाइज द मैग्नेटाइजर इज अ फंक्शन ऑफ एच एंड ट्रांजिशन मेटल लाइक आयरन निकल एंड कोबाल्ट इज अ एग्जाम्पल ऑफ दिस पर्टिकुलर मेटल्स एंड एंटी फेरोमैग्नेटिक इज हैव जस्ट अपोजिट मैग्नेटिक मोमेंट एंड एज वेल एज द एग्जाम्पल इज मैग्नेटिक MnO एंड FeF2 एंड कोबाल्ट ऑक्साइड एंड पेरीमैग्नेटिक मटेरियल हैज अ लार्ज ससेप्टिबिलिटी एंड एज वेल एज फंक्शन ऑफ एच दे आर फंक्शनिंग ऑफ एच एंड फेराइट इज अ बेसिक एग्जाम्पल ऑफ दिस. वट इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर. सो वी आर नाउ समराइज ऑल द मटेरियल्स इन वन ग्राफ. ओके वट इज द इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर हियर. सो वी कैन सी इन द फेरोमैग्नेटिक मटेरियल वट हैपन this is a Curie temperature. Okay, and above this Curie temperature what happened, this ferromagnetic materials is convert into paramagnetic material. Okay, just we can see this is the paramagnetic material. Just similar behavior we can see in case of after all Curie temperature, this is the Curie temperature. Above this Curie temperature that what happened, this ferromagnetic material in change into paramagnetic material, and paramagnetic material is temperature dependent, which is chi equal to C by T, and this is decaying graph we can see for a paramagnetic material. And we can say that in paramagnetic material with increasing the temperature what happened, the magnetizers is getting lost, and this is the nil temperature means this is the antiferromagnetism. Okay, what happened in antiferromagnetism, and we can see this is the nil temperature. Okay, and that particular nil temperature below this is the antiferromagnetism occur, but above this what happened, this is the paramagnetic materials it converts into paramagnetism. Okay, so in this we can say means at zero Kelvin we can say temperature is quite low, then what happened, this all spins are antiparallelly aligned, so the magnetic moment is going to be zero, total magnetic moment zero. But whenever increase the temperature, then what happened, we can say this is the antiparallel alignment, this is at zero Kelvin. But whenever temperature increase, when what happened, they are slightly disturbed. Okay, then they slightly disturbed, that it's meaning that they have some magnetic moment, because they are not right now, they are not antiparallelly aligned, they have some disturbance. Then what happened, this some magnetic moment arise, then what happened, these are magnetic moments are maybe in the same direction, so magnetization is quite high, activity is quite high at nil temperature. And what happened, above the nil temperature they are randomly aligned, that is known as a paramagnetic material. Okay, so this is basic mechanism of paramagnetic material, antiferromagnetic material. And about TC, we know that the magnetization is completely lost because thermal energy is taking a part in the picture. Okay, in ferromagnetic material magnetic domains are exist. Okay, so before that I am going to show you as animation. Okay, just wait, I'm going to see another animations for a ferromagnetic material. Okay, are you getting? No animation is visible. Okay, just wait again. Now I think it can be. Huh? Ab dikh pa raha hai? Dikh pa raha hai. Okay, thank you very much. So ye to dekhiye, normally iron ki hum baat karenge to iron mein kya hota hai कि इसका जो कॉन्फिगरेशन इलेक्ट्रॉन है वो 3d6 जो है आउटर सेल्स में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. मतलब अगर हम बात करें तो ये जो चार इलेक्ट्रॉन है ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स है. ठीक है, दिस आर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स दैट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर मैग्नेटाइजेशन. ओके, बट इफ आई एम कंपेयरिंग दैट कि एल्यूमिनियम भी सर वो भी मेटल है, उसमें भी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन है, बट वो मैग्नेटिज्म क्यों शो नहीं करता है. दिस इज बेसिक क्वेश्चन वी नो अबाउट. तो देखिए एल्यूमिनियम जो है उसमें उसका साइज इलेक्ट्रॉन कॉन्फिगरेशन 12 होता है जहाँ तक है, तो उसके जो 1s2 2s2 2p6 11 होता है ऐसा कुछ होता है. तो उसमें जो इलेक्ट्रॉन से आउटर सेल्स में साइज 1 या 2 ही होता है, 1 होता है जहाँ तक. तो वहाँ पर अगर हम अनपेयर इलेक्ट्रॉन की संख्या देखेंगे तो 1 ही है, लेकिन यहाँ पे 4 अनपेयर इलेक्ट्रॉन है. ठीक है, ये हम देख सकते हैं 4 अनपेयर इलेक्ट्रॉन है.
तो इस वजह से जो है मैग्नेटाइजर प्रोड्यूस करता है। अब हम यहाँ देखेंगे डोमेन की बात करते हैं कि एटॉमिक जो डोमेन्स है वो किस तरह से बताए जाते हैं। तो एक मिनट आप और रुकिएगा थोड़ा सा और उसको फॉरवर्ड। हाँ ये देखिए डोमेन, ये जो है डोमेन्स है, ठीक है, अभी आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ आगे हम देखते हैं। ये देखिए ये सब जो है डोमेन्स है। देखिए ये डोमेन अगर हम बात करें तो ये क्या है, ये जो डोमेन्स है ये हम बात करेंगे तो ये एक डोमेन बाउंड्रीज है। इसके अंदर जितने भी हम देख रहे हैं ये सब स्पिन अलाइंड है, ठीक, ऑल स्पिन आर अलाइंड। बट अगर जो डोमेन बाउंड्रीज के बाहर हम देखें तो ये जो है वॉल के बाहर हम देखेंगे तो और जो बाकी जो स्पिन है अगले वाले डोमेन्स में वो डिफरेंट डायरेक्शन में अलाइंड है, ठीक है। और इसी तरह से डिफरेंट डिफरेंट रीजन है जिसे हम क्या कहते हैं, डोमेन्स कहते हैं। और डोमेन के अंदर जो स्पिन मैग्नेटिक मोमेंट्स है दे आर हाईली मैग्नेटाइज, मीन्स दे आर मैग्नेटिक डोमेन इज क्वाइट हाई। बट यहाँ क्या हो रहा है कि ये जब अगर हम बात करते हैं सभी मैग्नेटिक मोमेंट अलग अलग डायरेक्शन में होने की वजह से जो नेट मैग्नेटिक मोमेंट है वो क्या हो जाएगा, जीरो हो जाता है। क्यों? क्योंकि वेक्टोरियल एडिशन इन सभी मैग्नेटिक मोमेंट का हम करेंगे तो यहाँ टोटल मैग्नेटिक मोमेंट क्या मिलेगा हमें, वो जीरो की तरफ मिलेगा। अच्छा कपिल, रिकॉर्डिंग हो रही है इसकी? हेलो सर, हो रही है रिकॉर्डिंग हो रही है सर। ओके ओके, तो टोटल मैग्नेटिक मोमेंट क्या हो जाएगा, नेट मैग्नेटिक मोमेंट जीरो हो जाएगा, ठीक है। और ये तो मैग्नेटिक मोमेंट जीरो होता है, लेकिन अब मैं मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करता हूँ, ठीक है। मैं क्या करता हूँ, मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई करता हूँ नेक्स्ट सेशन। तो जब मैग्नेटिक मोमेंट अप्लाई करूंगा तो क्या होगा, ये डोमेन वॉल जो है आपको दिखाई दे रही है ये भी डिस्प्लेस होती है मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन में, ठीक है। और देख सकते हैं आप ये डोमेन वॉल जो है, अभी तो यहाँ मैग्नेटाइजेशन जो है वो नॉट मैग्नेटाइजेशन जो है ये जीरो, लेकिन अब जब मैग्नेटिक फील्ड मैंने अगर मान लीजिए कि ये नॉर्थ टू साउथ मैंने मैग्नेटिक फील्ड लगा चुका हूँ यहाँ पर, तो ये क्या होगा, उसी डायरेक्शन में क्या हुआ मैग्नेटाइज, ये जो डोमेन वॉल है ये उसी डायरेक्शन में डिस्प्लेस होगी, तो जितने भी मैग्नेटिक मोमेंट है वो फील्ड की डायरेक्शन में अलाइन होते हैं, ठीक है। तो ये क्या कहलाता है, ये जो फिनोमेना ये क्या है, एक तरह से डोमेन वॉल्स कहलाती है, ठीक है। ये तो अभी रेंडमली है, ठीक है। अब फेरोमैग्नेटिज्म, जब आपने मैग्नेटिक फील्ड अप्लाई नहीं किया तब की ये कंडीशन है, बट जब फील्ड अप्लाई करता हूँ तब मैंने आपको वो सिचुएशन बता दी है। तो ये एनिमेशन जो है इसके थ्रू हमने आपको समझाने की ठीक है। इसी में अगर हम बात करेंगे अब यहाँ देख सकते हैं आप ये मैग्नेटिक डोमेन जो है अप्लाई नहीं किया तब, बट व्हेनेवर वी आर अप्लाइड the field, there upon this magnetic moment align in the field direction. This domain are align in the field direction. So, इससे अगर हम field, this is the external magnetic field. And what happened? Initially, this is the condition when field is not applied. Then what happened? Total magnetic moment क्या होगा यहाँ पर? Total net magnetic moment zero होता है. तो इस condition में यहाँ हम देख सकते हैं कि when here we can see yes when field is not applied, then what happened? Okay, but we can see about the particular magnetic field, okay, about this particular magnetic field, this slope is saturating, okay, means this moment are saturating, means aap iska matlab ye hota hai saturation magnetization mein matlab ye hota hai ki aapne ek particular field lagaya to jo magnetic moment hai wo sabhi jo hai ek hi direction mein aligned ho jate hain, theek hai। ab aapne aur zyada magnetic field is pe lagayenge to kya hota hai, they are not disturbing at all, okay। तो और इसमें कोई चेंज नहीं होगा मैग्नेटाइजेशन, तो इसे हम क्या कहते हैं, ओके। और अब हिस्टेरेसिस लूप की हम बात करें तो हिस्टेरेसिस भी हम आपको एक एनिमेशन दिखाएंगे, जस्ट वेट, ओके एक जस्ट वेट, हिस्टेरेसिस में भी एनिमेशन है। दिख पा रहा है? हाँ सर, उसको थोड़ा विंडो को थोड़ा बड़ा कर दे, मैक्सिमम। ओके, जस्ट विंडो।
ओके दिख रहा है? हाँ दिख रहा है सर। हाँ ये ओके देखिए करेंगे वापस सब इनिशियल से आ जाते हैं ठीक है। वन बाय वन जो है मैं आपको एक्सरसाइज का जो है वो काफी इम्पोर्टेंट है। किसी भी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को आपको अगर बताना है कि ये फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है नहीं है तो वो हम किससे बताते हैं? हिस्टैरिसीस लूप से बताते हैं। अब देखिए फर्स्ट कंडीशन हम देखते हैं ये वाली कंडीशन ठीक है, जिसमें क्या हो रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड जैसे जैसे अप्लाई कर रहे हैं हम तो यहाँ क्या हो रहा है मैग्नेटाइजेशन इंक्रीज हो रहा है, मतलब बी जो है वो इंक्रीज हो रहा है ठीक। तो ये वाला जो कर्व है इसको हमने ए बी बोल दिया हमने ठीक, ये ए बी है ठीक है। उसके बाद में हमने क्या किया वापस रिवर्स डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगा रहे हैं ठीक है, ये बी से वापस सी पर जो हमने रिवर्स डायरेक्शन में यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड बी से सी पर लगाया। फर्स्ट कंडीशन ये थी कि जब तो आपने मैग्नेटिक फील्ड कुछ नहीं लगाया था तब तो क्या हुआ था कि टोटल मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो जीरो हो गया था क्योंकि रैंडमली अलाइनमेंट था ठीक। बट मैग्नेटिक फील्ड मैंने अप्लाई किया तो क्या हुआ कि मैग्नेटिक मोमेंट जो है वो सब सेम डायरेक्शन में आ गए ठीक है, और मैग्नेटिक फील्ड में लगाऊंगा यहाँ पर तो क्या होगा यहाँ पर सैचुरेशन हो जाएगा ठीक है, इट विल गेट सैचुरेट। बट व्हेनेवर वी आर गोइंग टू रिड्यूस द मैग्नेटिक फील्ड टू जीरो, अब मैं जीरो की तरफ मैग्नेटिक फील्ड लेके आता हूँ बट क्या होगा यहाँ पॉइंट है ये जब जीरो की तरफ मैं लेके आऊंगा तो ये आने की कोशिश कर रहे हैं, दे आर ट्राइंग टू टर्न्स इनटू जीरो पोजीशन बट व्हाट हैपन कि यहाँ कुछ ना कुछ मैग्नेटाइजेशन जरूर रहता है। हमने कई बार चुंबक वाला हमने एग्जांपल देखा है कि हम जब लोहे पर चुंबक को लेके आते हैं पास में वहां पर क्या होता है कि उसे हम उसके पास में काफी देर तक रखते हैं तो वो उसमें मैग्नेटाइजेशन इंड्यूस हो जाता है लोहे में, लेकिन जैसे हम जब मैग्नेटिक फील्ड को हटाते हैं वहां से मैग्नेट को वहां से लोहे से हटाते हैं तो कुछ ना कुछ वो जो लोहा है वो आसपास के किसी ना किसी मटेरियल से जो है अगर हम लोहे को टच करेंगे तो उससे अट्रैक्ट जरूर होता है, इसका मतलब कुछ ना कुछ रेमिनेंट उसमें पार्ट रह जाता है। तो ये जो पार्ट है जब जीरो मैग्नेटिक फील्ड लगाने के बाद भी कुछ मैग्नेटाइजेशन जो है उसमें इंड्यूस होता है उसको हम क्या बोलते हैं रेमिनेंट कहते हैं, क्या कहते हैं रेमिनेंट। बट अब अगर मैं इसके अपोजिट डायरेक्शन में मैग्नेटिक फील्ड लगाता हूँ ठीक है, जैसे कि अपोजिट डायरेक्शन में यहाँ लगा दिया हमने फील्ड, देखिएगा थोड़ा सा धीरे आ रहा है मैं, ये आ गया। अब ये देखिए ये अपोजिट डायरेक्शन कौन सा जस्ट माइनस एच डायरेक्शन में देखो तो यहाँ मैग्नेटाइजेशन क्या हो जाता है जीरो हो जाता है। तो दिस शोज दैट कि एक रिवर्स मैग्नेटिक फील्ड आप लगा रहे हो तो यहाँ मैग्नेटाइजेशन जीरो हो रहा है ओके। बट उसके बाद जस्ट अपोजिट डायरेक्शन फिर आप जाएंगे सिमिलरली कंडीशन जो यहाँ पे थी वो उसी तरह की कंडीशन आपको वापस मिलेगी। तो ये जो है कंप्लीट हिस्टैरिसीस लूप जो है फील्ड के साथ में मैग्नेटाइजेशन का वेरिएशन यहाँ दिखाई देता है। दिस इज एनिमेशन ओके और जस्ट कमिंग बैक टू पीपीटी ओके। ये क्या हुआ कहलाते हैं सॉफ्ट मैग्नेटिक जो है कि आप आसानी से उस तरह के मटेरियल्स को जो है आसानी से मैग्नेटाइज कर सकते हो और वापस अगर उसको डीमैग्नेटाइज करना तो वो भी आसानी से होता है। तो इस तरह के जो मटेरियल उनकी कोरोसिटी काफी कम होती है, आप देख सकते हो ये सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल। तो इस तरह के मटेरियल जहां पर बहुत आसानी से मैग्नेटाइजेशन को ऑन और ऑफ करना है वहां पर उस तरह के मटेरियल्स के लिए स्विचिंग डिवाइस में सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल यूज होते हैं, इलेक्ट्रोमैग्नेट इलेक्ट्रिक मोटर और इस तरह के मटेरियल्स में इसका यूज किया जाता है ठीक है। बेसिक जो प्योर आयरन होता है वो भी सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल होता है, सिलिकॉन आयरन अर्ड होता है ये भी प्योर सॉफ्ट मैग्नेटिक मटेरियल होते हैं। हार्ड मैग्नेट क्या होते हैं जिनको बहुत टफ होता है मैग्नेटाइजेशन ठीक है, और इस तरह के जो मटेरियल्स है वो क्या होता है हाई रेमिनेंट होता है और हाई कोरोसिटी होती है उसमें इसलिए जो नॉर्मली परमानेंट मैग्नेट बनाने के लिए जो है हार्ड मैग्नेट का यूज करते हैं जहाँ पे आपको कोरोसिटी जो है काफी ज्यादा जरूरत पड़ेगी। देखिए कोरोसिटी हमने ऑलरेडी देखा है क्या होता है, रिवर्स मैग्नेटिक फील्ड इज अप्लाइड टू मैग्नेटाइज जीरो, अगर किसी भी मटेरियल को मैग्नेटाइज करने के लिए काफी ज्यादा फील्ड लगाना पड़ेगा तो वो क्या कहलाता है हार्ड मैग्नेट कहलाता है ठीक है। और इसको जो है हम नॉर्मली ऑटोमोबाइल पावर और ये फोन और अदर बहुत सारी चीजों में यूज करते हैं, ओसीओ जो है ये एग्जांपल है। एक्सक्यूज मी सर स्टील इसमें एक तरह ओके हां बोलिए हां बोलिए हेलो हां सर वो सेकंड सेशन का टाइम हो चुका है तो बस होने वाला है जस्ट 5 से 10 मिनट ओके। अब मैग्नेटिक देखिए अब ये रिसर्च का कुछ टॉपिक है मैग्नेटिक एनिसोट्रॉपी ओके। एक्चुअली मैंने काम मैग्नेटिक मटेरियल्स पे किया है तो इसके बारे में मैं थोड़ा आपको बताना चाहूंगा। देखिए मैग्नेटिक एनिसोट्रॉपी क्या होती है, डायरेक्शन डिपेंडेंट मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, मतलब अगर कोई क्रिस्टलो अगर हम मैग्नेटिक क्रिस्टल लेते हैं जैसे आयरन का कोई क्रिस्टल लेते हैं ठीक है,
उस आयरन के क्रिस्टल की कुछ डायरेक्शंस होगी, ठीक है, तो जो उसके ओरिएंटेशन होगा, ठीक है, उस पर जब मैग्नेटिक प्रॉपर्टी डिपेंड करने लग जाए तो उसे हम क्या बोलते हैं, मैग्नेटिक एनिसोट्रॉपी। ऑलरेडी आपने क्रिस्टल में भी देखा होगा एनिसोट्रॉपी क्या होता है। एनिसोट्रॉपी का मतलब होता है कि डायरेक्शन डिपेंडेंट प्रॉपर्टीज, मतलब अगर डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट डिफरेंट प्रॉपर्टीज होना, वो क्या कहलाता है, एनिसोट्रॉपी कहलाता है। तो मैग्नेटिक एनिसोट्रॉपी क्या का मतलब होता है कि पर्टिकुलर क्रिस्टलोग्राफिक ओरिएंटेशन में मैग्नेटिक प्रॉपर्टीज जो है होनी, मैग्नेटिक प्रॉपर्टी होनी या मैग्नेटिक बिहेवियर होना। यहाँ आप देख सकते हो कि Fe3O4 का एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे डिफरेंट डिफरेंट डायरेक्शन में डिफरेंट मैग्नेटिक प्रॉपर्टी, मतलब या तो हार्ड हो सकता है मैग्नेटिक मटेरियल या सॉफ्ट हो सकता है। तो जहाँ सॉफ्ट होगा वो इजी डायरेक्शन होती है, या हार्ड डायरेक्शन होती है मतलब हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल होगा। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि 111 जो है वो इजी डायरेक्शन है इस मैग्नेटाइट की Fe3O4 की, और 100 हार्ड मैग्नेटिक मटेरियल होता है। एक और चीज है एक्सचेंज बायस जिस पर मैं काम करता हूँ, ठीक है। एक्सचेंज बायस जो है जब फेरोमैग्नेटिक मटेरियल को आप एंटी फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के साथ में अटैच करते हैं तो क्या होता है, एंटी फेरोमैग्नेटिक नील टेम्परेचर से नीचे आना पड़ेगा। तो ये जो हिस्टेरेसिस लूप अभी तक तो हमने देखा कि सिमेट्रिक होता है, बट यहाँ हम देख सकते हैं कि ये हिस्टेरेसिस लूप जो है ये क्या हो रहा है, यहाँ पर जो हिस्टेरेसिस लूप है शिफ्ट हो जाता है फील्ड एक्सिस से, ठीक है। तो ये जो फिनोमेना है ये क्या है, एक्सचेंज बायस कहलाता है, और ये यूज होता है मैग्नेटिक रीड हेड और डेटा स्टोरेज डिवाइस के लिए, ठीक है। ये रिफरेंस है कुछ हमने जो questions from chat box, just wait, screen sharing हम stop करते हैं, okay, where is chat box, okay, हाँ, ये मैं देख रहा हूँ, दस दिन doubts हो रहे हैं, okay, also will BH curve, ठीक है, कुछ why the dipole ion in one direction, okay, देखिए, dipole जो है वो एक ही direction में क्यों aligned होते हैं, क्योंकि देखिए कोई भी मटेरियल है वो अपने मिनिमम एनर्जी स्टेट में रहना चाहेगा, ठीक है, उसकी मिनिमम एनर्जी स्टेट जो है वो आपके अलाइंड होते हैं तब जो है वो मिनिमम एनर्जी स्टेट होती है। और जैसे कहा गया तो ये हाइजेनबर्ग एक्सचेंज एनर्जी रूल्स जो है उससे आप निकाल सकते हो, जहाँ की E=J1.J2 होता है, जिसमें S1.S2 होता है, सॉरी, वो दो स्पिन जो है अगर आपकी पैरेलली अलाइन होती है तो वहाँ क्या होता है कि उसकी एनर्जी जो है मिनिमाइज होती है, तो उससे जो है ये डायपोल मोमेंट एक ही डायरेक्शन में अलाइन होते हैं, ठीक है। एक क्वेश्चन इसका आंसर हमने दे चुके, हाँ जी, आप वेबिनार में अटेंड कर सकते हैं सभी में, लेकिन हमारे पास लिमिटेड सिचुएशन है, 100 पार्टिसिपेट है, बट आपको लिंक जरूर मिलेगी, हर लेक्चर की लिंक जो है आपको जरूर मिलेगी, पैनिक ना हो, बिल्कुल हम प्रोवाइड करेंगे। और कुछ क्वेश्चन हो तो बताइए। अच्छा, किसी ने पूछा था स्पिनट्रॉनिक डिवाइस के लिए, आप थोड़ा सा म्यूट अनम्यूट कर दीजिए, कपिल अनम्यूट कर दीजिए कुछ। अरे सर ये बोल देंगे तो मैं अनम्यूट कर दूंगा, मैंने लिख दिया मैसेज, इफ एनीवन वांट टू आस्क अ डाउट देन टेल मी इन चैट बॉक्स, हां ये व्हाट इज कूपर पेयर, आप देखिए कूपर पेयर जो है हमने कल बताया था, कूपर पेयर क्या होता है, कूपर पेयर जो है वो एक क्या है, कलेक्टिव क्वांटम स्टेट जो है, जो कि वो आइंस्टीन स्टैटिक को फॉलो करती है, वो कूपर पेयर कहलाते हैं, ठीक है। और इसमें जो है हमने देखा था कि जो कूपर पेयर वो किस तरह से फॉर्म होते हैं, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन का जो इंटरेक्शन है वो कूपर पेयर को फॉर्म करता है, ठीक है, तो ये कूपर पेयर कहलाता है। अच्छा, और कोई पूछना चाहता है, प्लीज कपिल थोड़ी देर के लिए जो है अनम्यूट कर दीजिए सबको। फेराइट जो है, फेराइट हिस्टेरेसिस लूप को हाँ, डोमेन जो है हमने बताया आपको, डोमेन क्या है, एक छोटे छोटे रीजन होते हैं फेरोमैग्नेट, प्लीज म्यूट ही कर दीजिए, काफी म्यूट कर दो, म्यूट कर दो सर, आपको अनम्यूट कर। हाँ, व्हाट इज स्पिनट्रॉनिक्स, ये एक क्वेश्चन पूछा है, अच्छा किसी ने, एक मिनट थोड़ा सा, एक मिनट, व्हाट इज स्पिनट्रॉनिक्स, व्हिच टाइप ऑफ रिसर्च इज गोइंग ऑन इन इंडिया एज वेल एज वर्ल्ड, व्हाट इज स्कोप इन स्पिनट्रॉनिक्स, गुड क्वेश्चन, वेरी गुड क्वेश्चन। देखिए स्पिनट्रॉनिक्स जो है
जैसे इलेक्ट्रॉनिक्स होती है वो क्या है, इलेक्ट्रॉन के मूवमेंट की वजह से जो करंट फ्लो होता है वो इलेक्ट्रॉनिक्स होती है, ठीक है। उसी तरह से स्पिन की जो मोशन है उसकी वजह से जो हम एक तरह से करंट फ्लो जो होती है वो स्पिनट्रॉनिक्स होती है। वो स्पिनट्रॉनिक्स जो है डेटा स्टोरेज डिवाइस जो है उसमें काफी यूजफुल है। और नॉर्मली मैं खुद स्पिनट्रॉनिक्स पे ही काम करता हूँ, और आप अगर स्पिनट्रॉनिक्स पे काम करना चाहते हैं तो इंडिया में यूजीसी डीएई सीएसआर इंदौर है, ठीक है, वो स्पिनट्रॉनिक्स पे काफी ज्यादा काम करता है। इसके अलावा कई अभी नए ग्रुप भी स्टार्ट हो चुके हैं जो कि स्पिनट्रॉनिक्स पे काम करना चाहते हैं और काम करते हैं। और स्कोप की अगर हम बात करें तो आईबीएम और कई सारी जो बड़ी बड़ी कंपनियां हैं जो कि डेटा स्टोरेज डिवाइस पर काम करती है वो स्पिनट्रॉनिक्स पर काम करती है। हाँ, आपका अगला क्वेश्चन है, हाउ डज हिस्टेरेसिस लूप अफेक्ट फेरी एंड फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस। देखिए, नॉर्मली अगर हम बात करें हिस्टेरेसिस लूप जो है फेराइट फेरी और फेरो की हम बात करें तो फेरोमैग्नेट का जो हिस्टेरेसिस लूप है वो उसका मैग्नेटाइजेशन काफी ज्यादा होगा अगर हम मैग्नेटाइजेशन की बात करें, ठीक है। वहीं फेरी मैग्नेट की बात करें तो उसका मैग्नेटाइजेशन कम होता है क्योंकि इसका स्पिन का जो मैग्नीट्यूड होता है आपस में वो क्या है, सेम नहीं होता है। इस वजह से कुछ ना कुछ वहां पर मैग्नेटाइजेशन कंपैरेटिवली फेरोमैग्नेट कम होता है। फेरोमैग्नेटिक नैनो पार्टिकल ग्रीन सिस्टम, हाउ टू प्रिपेयर फेरोमैग्नेटिक नैनो पार्टिकल। अच्छा, नैनो पार्टिकल्स के लिए नॉर्मली आजकल जो है आयन इम्प्लांटेशन भी यूज करते हैं जो कि हमने भी हमारी स्टडी में किया है, जिससे कि हम नैनो पार्टिकल्स क्रिएट कर सकते हैं। और भी कई सारी सिंथेसिस मेथड है, जैसे कि जहाँ तक हमें पता है कुछ केमिकल मेथड्स भी है जिनके थ्रू हम नैनो पार्टिकल्स क्रिएट कर सकते हैं। ये इफेक्टिंग एसएसडी समझ में नहीं आया हमें कुछ, एसएसडी क्या है ये? आप व्हाट अबाउट मैग्नेटिज्म इन प्लैनेट। देखिए, बहुत ज्यादा यूज है मैग्नेटिज्म। देखे, अब अगर हम बात करें कि जैसे मंगल ग्रह पे कोई साइंटिस्ट गए है और उन्हें कुछ मटेरियल्स देखना है कि भैया उसका कंपोजिशन क्या है। से फॉर एग्जांपल है कि उन्होंने कोई टुकड़ा लिया है पत्थर का, स्टोन का, उसमें देखना है कि आयरन का कंटेंट कितना है, कुछ क्या है। तो हम कई सारे जो है टेक्निक्स यूज करते हैं उसके लिए, ठीक है। जिस तरह की आप देख सकते हो मोसबोर इफेक्ट जो है, मोसबोर इफेक्ट क्या है, वो मैग्नेटिक मोमेंट को सेंस करता है, ठीक है। तो कई सारी जो प्लेनेट पे कई सारी जो स्टडीज है वो इस तरह की स्टडी जो है उनसे, एक्सपेरिमेंटल टेक्निक्स जो है उनसे की जाती है। व्हाट इज द रोल ऑफ एनिसोट्रॉपिक इन डायनेमिक। देखिए, मॉडलिंग ऑफ स्टार, ये जो है एनिसोट्रॉपी हम तीन फिल्म पे देखते हैं, ठीक है। स्टार्स की मॉडलिंग के लिए हम जो है उस तरह की एनिसोट्रॉपी को यूज नहीं करते हैं, वो एक अलग क्वेश्चन है पूरा। हाँ, और कुछ? हाँ, और कोई क्वेश्चन? व्हाट अबाउट प्लेनेट के, हमने बात कर ली है। ये एसएसडी वाला क्वेश्चन मुझे समझ में नहीं आया, एसएसडी अगर आप फुल फॉर्म बताएंगे तो जरूर हम कुछ बता पाएंगे। कुछ